नमस्कार दोस्तों, repairmymobile.in में आपका स्वागत है। मैं सुनील कुमार सिंह। आज आपको फोल्डर कैसे बनाते हैं वो मैं बताऊंगा। दोस्तों, जब भी आपके पास कोई फोल्डर टूटा हुआ या ब्रेक कंडीशन में आता है तो सबसे पहले आपको टच सेपरेटिंग मशीन से इसका टच को हटा लिया जाता है। अगर डिस्प्ले फूटा हुआ है तो आप डिस्प्ले भी चेंज कर सकते हैं, टच फूटा हुआ है तो टच भी चेंज कर सकते हैं। इसका मैक्सिमम टेम्परेचर 96 डिग्री तक रख सकते हैं, 96 to 100, कोई दिक्कत नहीं है। इसे आप 5 मिनट के लिए छोड़ दें। जब ये पूरी तरह से गर्म हो जाएगा 5 मिनट बाद तो उसका वैक्यूम चालू कर लेंगे और इसे काट के वायर से, टंगस्टन वायर होता है, इस वायर से आप काट के इसे निकाल सकते हैं। अभी आपको हम दिखाएंगे काटते हुए टच और डिस्प्ले कैसे अलग होता है। ये आपका कटिंग चालू हो गया है। ये देखिए कितनी आसानी से ये आराम से निकलता है। ये आपका टच और डिस्प्ले दोनों अलग हो गया है। तो दोस्तों, अच्छे से साफ़ करने के बाद इस ओसीए पेपर को हम इसमें लगाते हैं। अब हम देखते हैं कैसे इसे ओसीए पेपर को लगाया जाता है। इसे इस तरह से निकालते हैं। इसके नीचे गम रहती है। इसे इस तरह से अच्छे से लेयर मिला के ये रोलर है, प्रेशर रोलर। इसे लगाने से पहले अच्छे से डिस्प्ले को साफ़ कर लीजिए ताकि बबल ना आए, और अच्छे से कॉर्नर को मिला के ओसी पेपर को लगाइए। प्रेशर रोलर से इसी तरीके से आप लगा सकते हैं। ये देखिए, ये आपका अच्छी तरीके से लग गया। एक्स्ट्रा बचे हुए भाग को काट के आप निकाल लें ब्लेड से। ब्लेड थोड़ा धारदार होना चाहिए, नहीं तो प्रॉब्लम करेगा काटने में। इस एक्स्ट्रा बचे हुए भाग को काटने के बाद अब डिस्प्ले को हम फ्रेम में रखेंगे। मोबाइल का जो फ्रेम है उस फ्रेम में रख देंगे। ये देखिए, इसका टच है जो एक्स्ट्रा मिलती है, मार्केट में आपको खरीदने से मिल जाएगा एक्स्ट्रा। अब जो कि पहले हमने डिस्प्ले में ओसीए पेपर लगाया था उसके ऊपर एक लेयर होगी, उस लेयर को निकालना पड़ता है पहले। और टच में भी एक लेयर होती है, उसे भी निकालना पड़ता है। ये टच का एक लेयर है, इस लेयर को हम ऐसे निकाल देते हैं। थोड़ा सावधानी से निकालिए ताकि आपका पत्ता वगैरह ना कटे। इसे आप सावधानी के साथ काट के निकाल लें ताकि पत्ते को किसी तरह से डैमेज ना मिले। और अब ओसीए पेपर में भी एक लेयर लगा हुआ है,
से भी निकालना पड़ेगा। ये देखिए आप उसी पेपर के ऊपर जो है एक्स्ट्रा एक लेयर लगा हुआ है, उस लेयर को हम निकालते हैं। इसे निकालने के बाद ऊपरी सतह पे गम रहती है जो कि टच और डिस्प्ले को एक साथ अटैच करेगा। अब टच को डी फ्रेम में लगा देते हैं। बस इसी तरह से एक बार प्रेस कर देना है और छोड़ देना है। अब इसे हम लेमिनेटिंग मशीन में डालेंगे जो कि बबल रिमूव भी करेगा और लेमिनेशन भी करेगा। अब हम डिस्प्ले और टच को हटा चुके हैं, बट इसमें बबल है। इस बबल को निकालने के लिए बबल रिमूव मशीन में इसे डालेंगे। मशीन को ऑन कर देते हैं। इसमें टाइमर लगा हुआ है। दोस्तों, आप हमारे इस प्रोडक्ट खरीदने के लिए हमारे वेबसाइट पर लॉगिन कर सकते हैं या हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आप इसका वेब पेज एड्रेस भी देख सकते हैं। हमारा वेबसाइट repairmymobile.in है। आप इस पर लॉगिन करके इसे परचेज भी कर सकते हैं या किसी भी तरह जानकारी के लिए आप यहाँ अपना क्वेश्चन डाल सकते हैं। आपको लेमिनेशन में कुछ समय तो लगता है। इसके और भी मॉडल आते हैं जो कि आपको वेबसाइट पर सारा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। ये हमने मैनुअली ऑपरेट किया, इसे आप ऑटोमेटिक भी ऑपरेट कर सकते हैं। ये आपका अभी डिस्प्ले पंच हुआ है। आपको पंचिंग मशीन से निकलने के बाद देखिए आपको डिस्प्ले में बबल है। देखिए इस डिस्प्ले में काफ़ी सारे बबल हैं। अब इसे बबल रिमूव मशीन में डालते हैं। यह बबल रिमूव मशीन का सेटिंग है। ये रहा आपका बबल रिमूव मशीन का स्टार्ट प्रेस करते हैं। आपने पहले देखा मोबाइल में किस तरह से बबल था, डिस्प्ले में काफ़ी सारे बबल थे। इसमें एक टाइमर सेट हुआ है जो कि 300 सेकंड में सेट किया गया है। 300 सेकंड में ये आपका बबल सारा रिमूव कर देता है। ये आपका बबल रिमूव कंप्लीट हो गया। अब इसे ओपन कर हो जाएगा। ये आपका डोर अभी ओपन नहीं हो रहा है, बबल रिमूव हो रहा है। जैसे ही हो जाएगा ये डोर ओपन हो जाएगा। बस ये 300 सेकंड पूरा होने वाला है। 300 सेकंड के बाद बबल रिमूव कंपार्टमेंट ऑटोमेटिकली खुल जाएगा। उससे आप डिस्प्ले निकाल करके मोबाइल में फिट करके आप कस्टमर को दे सकते हैं। तभी हम आपको दिखाएंगे कैसे उसका बबल रिमूव हुआ था। पहले आपने देखा था उसमें काफ़ी सारे बबल थे, अब आप देखिएगा सारे बबल रिमूव हो चुके हैं। ये आपका बबल रिमूव डोर खुल गया है।
पहले आपने देखा था काफ़ी सारे बबल थे और इसमें एक भी बबल नहीं है। ये आपका क्लीन पूरी तरह से, आप इसे मोबाइल में फिट कर सकते हैं। एक भी बबल आपको नज़र नहीं आएगा। आपका बबल रिमूव मशीन से सारा बबल निकल गया। तो दोस्तों इस तरह से कॉम्बो बना करके हम मोबाइल में वापस टाइट करके चालू करके कस्टमर को दे सकते हैं, जो कि एक दिन नई तरह की लगती है और किसी तरह का बबल भी नहीं रहता, कस्टमर भी सेटिस्फैक्शन रहता है। और दोस्तों हमारे इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और मशीन के किसी तरह जानकारी के लिए आप हमें कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। हमारे वेबसाइट पर लॉगिन करके इसका जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों इसकी सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। धन्यवाद।